नमस्कार दोस्तों, ये वाटर पंप बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। मैं जैसे इसे ऑन करता हूँ इसमें से घूं घूं जिसे हमिंग साउंड कहा जाता है वो आ रही है, लेकिन इसकी जो मोटर है बिल्कुल भी घूम नहीं रही है। जब भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो इसके पीछे मेनली दो ही कारण होते हैं। पहला, इसके अंदर में कैपेसिटर लगा रहता है, वो कैपेसिटर कई बार बिल्कुल ही खराब हो जाता है या फिर वीक हो जाता है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है। और दूसरा कारण, इस वाटर पंप के अंदर में बेरिंग्स लगे रहते हैं, वो बेरिंग में अगर उनमें प्ले आ जाती है तो प्ले आने की वजह से जैसे आप इसे ऑन करते हैं तो इसके अंदर जो मोटर लगी रहती है वो कई बार फंस जाती है, जिसकी वजह से वो मोटर घूम नहीं पाती है। तब भी सेम प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। आपकी इस वाटर पंप में से हमिंग की साउंड आएगी लेकिन ये घूमेगा नहीं। तो यहाँ पर ये जो हमारी मोटर है इसमें मैंने अभी चेक किया है, यहाँ पे ये देखिए इसकी जो बेरिंग है बिल्कुल सही है, लेकिन शायद इसका जो कैपेसिटर है वो ख़राब है। तो यहाँ पे जिस भी प्लम्बर ने इसकी यहाँ पर इंस्टॉलेशन की है उसने काफ़ी ज़्यादा टाइटली इसे यहाँ पर लगाया हुआ है। मतलब ये जो वॉल आप पीछे में देख रहे हैं तो यहाँ पर इसका जो ये बॉक्स है जिसके अंदर में कैपेसिटर लगा रहता है, ये ब्लैक बॉक्स, तो इसे ओपन करना थोड़ा मुश्किल है। इस बॉक्स के ऊपर में दो स्क्रू लगे रहते हैं, आपको पहले उन स्क्रूज को ओपन करना है, फिर आप इसका जो कैपेसिटर है वो बाहर निकाल पाएंगे। तो मैं जल्दी से इस बॉक्स को ओपन कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कैपेसिटर की हालत क्या है, सही है या ख़राब। मैंने इस बॉक्स के ऊपर जो कवर लगा था उसे ओपन कर लिया। इस जगह पे आप देख सकते हैं ये दो होल दिख रहे हैं, इसके अंदर में ही ये स्क्रू लगे थे। मैंने इन दोनों स्क्रूज को ओपन करके इसका जो कवर है उसे ओपन कर लिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें से यहाँ पर ऊपर की साइड पे हमारा कैपेसिटर लगा रहता है। तो ये देखिए, ये रहा हमारा कैपेसिटर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसे देखने पे ही लग रहा है कि इसका जो अंदर में जो भी मटेरियल था वो बाहर निकल चुका है। मतलब ये फिजिकली आपको यहाँ पे डैमेज दिख रहा है। अगर ये फिजिकली आपको डैमेज ना दिखे तो उस केस में तो आपको इसे चेक करना पड़ता है, वो मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आपको चेक करना है। तो यहाँ पे ये पता लग रहा है कि ये फिजिकली डैमेज है, तो इसे तो हमें रिप्लेस ही करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आपको इसे रिमूव कर लेना है। यहाँ पे इसकी जो वायरिंग कनेक्शन उन्हें हटा लेना है। मुझे लगता है ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो गया है इसका यहाँ पे कनेक्शन, इसे निकालना थोड़ा मुश्किल पड़ेगा। इस कैपेसिटर का ये जो टर्मिनल है काफ़ी ज़्यादा टाइट हो गया था यहाँ पे, तो मुझे इसे कट करके ही निकालना पड़ा। तो मान लीजिए कि अगर आपके केस में आपको फिजिकली डैमेज नहीं दिखता है आपका कैपेसिटर, तो उस केस में आपको इसे चेक करना पड़ता है। और चेक करने के लिए आपके पास में एक मल्टीमीटर होना चाहिए जिसमें आप जो कैपेसिटेंस है वो चेक कर सकें। तो मेरे केस में यहाँ पे देख सकते हैं 200 मीटर तक मैं चेक कर सकता हूँ, माइक्रोफैराड तक। तो मैंने इसे 200 पे सेट कर दिया है। और इसके बाद में आपको जो कैपेसिटर है उसे चेक कर लेना है। एक वायर को लगाना है इसके एक टर्मिनल पे और दूसरी वायर को दूसरे टर्मिनल पे, कुछ इस तरह से। और ये देखिए यहाँ पे इसकी जो कैपेसिटेंस वैल्यू है वो बहुत ही लो दिखा रहा है। ये देखिए 2.2 के आसपास में दिखा रहा है, जबकि इसकी कैपेसिटेंस की वैल्यू आपको मैं दिखाता हूँ कि इसके ऊपर में कितनी मेंशन की गई है। ये देखिए 12.5 MFD की यहाँ पे मेंशन की गई है और यहाँ पे हमें दिखा रहा है 2.2। तो ये वीक तो है ही है, साथ में ये डैमेज भी है। तो इसीलिए हमारा जो वाटर पंप है वो अच्छी तरह से वर्क नहीं कर रहा है। अब मैंने बाज़ार से एक न्यू जो कैपेसिटर है वो लेके आया हूँ मैं, और ये 10 MFD का है, तो 10 MFD का भी चल जाएगा, इस पर कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको साथ ही में यहाँ पे इसकी जो वैल्यू वो भी चेक करवा देता हूँ। ये देखिए, अगर आप देख रहे होंगे, ये देखिए 10.5 MFD की ये यहाँ पे वैल्यू दिखा रहा है। तो अब मुझे जस्ट इस कैपेसिटर को यहाँ पे लगा देना है। जैसे हमने यहाँ पे इन दो वायर से इसे निकाला था, उन्हीं दो वायर में इस वायर को हमें कैपेसिटर की लगा देना है। तो मैंने थोड़ा सा स्ट्रिप करके यहाँ पे इन्हें लगा देता हूँ। मैंने यहाँ पे जो न्यू कैपेसिटर है वो लगा दिया है। अब मैं आपको एक बार जो मोटर है उसे ऑन करके भी दिखा देता हूँ कि ये मोटर चल रही है या नहीं। तो जैसा कि आपने देखा, अब ये जो वाटर पंप है बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रहा है। अब मुझे जस्ट इसका जो ये कवर है ये वापस से लगा देना है, तो मैं इसे जल्दी से लगा लेता हूँ। तो कुछ इस तरह से आप भी अपने वाटर पंप को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और ऐसे ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।